हेलो फ्रेंड्स, शीला's फूडशाला में आपका स्वागत है। अभी बारिश का मौसम है और काफी सारी बीमारियां फैल रही हैं, बच्चों को कफ, सर्दी, जुकाम। तो आज मैं आपको बताऊंगी कि आप घर पे ही कफ सिरप कैसे बनाएं और इसे स्टोर करके रख सकते हैं 15 दिन के लिए। खांसी आए, थोड़ा सर्दी जुकाम हो तो आप बच्चे और बड़ों दोनों ही ले सकते हैं। मेरे चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब करें, रेगुलर के लिए घंटी जरूर दबाएं। मैंने ये लगभग आधा पाव से कम अदरक लिया है, इसे अब मैं कसनी से कस लूंगी। अदरक को आप जब भी यूज करें एकदम साफ पानी से धो ले ताकि इसमें मट्टी और बिल्कुल नहीं रहे। आपके पास कसनी है तो कसनी से कस कर ले, छोटी या बड़ी कोई भी कसनी हो उससे इस तरह से कस कर ले। तो भी अभी अदरक कच्चा आता है तो ये आसानी से कस जाएगा। कच्चा अदरक है तो इसमें काफी सारा रस निकल जाएगा। जब भी आप ये कफ सिरप बनाएं, कच्चा अदरक ही यूज करें। अदरक का हाथ से इस तरह से रस निकाल लेंगे, जितना भी उसका रस है पूरा निकाल लें। लगभग ये 2 टेबल स्पून है। ये अदरक का जूस निकाल के इसे फ्रीज में रख दें। आप कोई भी ग्रेवी में यूज ले लें या फिर इसे चाय में यूज ले लें। गैस ऑन करें, आप कोई भी कढ़ाई ले सकते हैं। इसमें मैं डालूंगी गुड़ 1/4 कप और गुड़ को पिघलने दें और बीच बीच में इसे हिलाते रहें। इसमें डालूंगी 2 पिंच काली मिर्च पाउडर, 2 पिंच सादा नमक और 2 पिंच काला नमक। आपके पास अगर तुलसी के पत्ते हैं उसे भी आप कूट के 2-4 बूंद इसमें डाल सकते हैं। मेरे पास अभी तुलसी के पत्ते अवेलेबल नहीं है। इसकी पाक बनने दें। काली मिर्ची भी खाने से बच्चों का दिमाग अच्छा चलता है, पढ़ाई में भी शार्प होते हैं। गुड़ हमारा गल चुका है, गैस ऑफ कर दे। गुड़ सिर्फ गलाना है, इसकी पाक नहीं बनानी है हमें। अब इसमें ऐड करूंगी जो अदरक का रस बनाया था वो इसमें डाल दें और इसे अच्छे से मिक्स कर लें। आप ये 1 साल के बच्चों को भी दे सकते हैं। 1/4 टीस्पून ये हमारा खांसी वाला सिरप तैयार है। सिरप ठंडा हो चुका है, जार में डाल देंगे। कांच के जार में ही डाल लें और मुंह चौड़ा हो उसी में डालें ताकि हम चम्मच से आसानी से ले सकते हैं। मैंने ये दवाई की बोतल ली है। काफी सारे बच्चे दवाई आसानी से ले लेते हैं और घर का काढ़ा नहीं लेते हैं, तो आप ये दवाई की बोतल में डाल के रखें और बच्चे ये आसानी से ले लेंगे। इसे शक्कर में बिल्कुल भी मत बनाइएगा, इसे गुड़ में बनाइएगा। अगर सर्दी जुकाम हो, हम गुड़ खाते हैं, उससे भी हमारे गले में आराम मिलता है, तो आप गुड़ में बनाएं। आपकी सिरप कैसी बने कमेंट बॉक्स में कमेंट जरूर कीजिएगा। चम्मच में ले, आप 1 साल के बच्चे को 1/4 टीस्पून दे सकते हैं।